अमेज़ॉन पार्सल। अभी देखे इसके अंदर क्या है। मैंने तो कीबोर्ड, माउस मंगाया है और एक बुक मंगाई है। देखते हैं इसमें क्या आया है। ये तो चार्जर है का पिन है और अमेज़ॉन से ये लैप केयर का माउस है। इसके अंदर तो प्राइस तो दिख रही नहीं है, किधर है। हाँ, इसके अंदर 279 है, लेकिन मेरे को पड़ा 139 समथिंग पड़ा मेरे को। 139 में ये प्राइस पड़ा है मेरे को। उसका बिल भी होगा साथ में। ₹88 में ये चार्जर पिन सैमसंग का जो लगता है ना, वो ये वाला 88 में पड़ा है। और ये है माउस 139 में पड़ा है मेरे को। ये माउस जो है 139 में। देख चलो उसको खोल के देखते हैं अंदर। अरे बढ़ गया। ये अमेज़ॉन का माउस। अब ये पिन देखेंगे, ये कौन सा है, क्या नाम लिखा है इसके अंदर। कुछ नाम तो कुछ नहीं लिखा है, पता नहीं। ठीक है, अब ये चार्जर सैमसंग का मंगाया है। ये ₹88 का है। खोल के देखते हैं इसको। पिन है सैमसंग का, चार्जर का पिन। ये देख सकते हो, ये 88 में और ये 139 में माउस।